أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. واجب الاحترام بزرگوں بھائیوں عزیز نوجوان دوستو اللہ تبارک و تعالی دی بابرکت کلام قرآن مجید فرقان حمید چوبیاں پارا سورہ المؤمن 60 نمبر آیت تساں احباب دے سامنے اس وقت پڑھی گئی ہے. اس آیت مقدسہ دی تشریح تفسیر معنی مفہوم بہت وسیع ہے. اس دے اندر اللہ تبارک و تعالی نے دعا دی اہمیت دا ذکر فرمایا ہے. دعا کرنا عبادت ہے, عبادت نہیں بلکہ آپ نے فرمایا الدعاء مخ العبادہ, دعا عبادت دا مغز ہے. جس طرح دماغ دے کام کرن واسطے مغز دا ہونا ضروری ہے, اسی طرح عبادت دعا عبادت دے واسطے دعا دا ہونا ضروری ہے. جس عبادت دے اندر دعا نہیں او عبادت عبادت نہیں. ایک بات. دوسری بات یہ اج دی جو گفتگو ہے اس دا صرف اصل معنی مفہوم اے ہوئے گا کہ دعاواں کون سندا ہے. دعاواں سارے بولو, دعاواں چکیا نہ کرو انہاں چیزاں تو. اسی آپس ایک دوسرے نوں سمجھن سمجھان واسطے اے چیزاں کرنے ہاں تاکہ اگلے نوں بات دی اہمیت قدر اور اس دی قدر و منزلت دا احساس پیدا ہو سکے. اس واسطے اج دا سبق کی ہے, دعاواں دعاواں کون سندا ہے. دعاواں صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی سندا ہے, اور اللہ دا ہی حق ہے کہ اللہ کو دعا کیتی جائے, اللہ نو پکاریا جائے. اوکھے سوکھے ویلیاں دے اندر, غمی اور خوشی دے اندر, تنگی اور خوشحالی دے اندر, امیری اور فقیری دے اندر کنوں پکارنا ہے؟ اللہ نو ہی پکارنا ہے, اور اللہ تبارک و تعالی ہی سب دیاں دعاواں سندا وی ہے تے قبول وی کردا ہے. مالک کائنات نے اپنی شان کریمی دا تذکرہ کردیاں قرآن پاک اندر فرمایا, آو ایمان والو اللہ پاک دا قرآن سنونا. مالک کائنات نے فرمایا سورۃ الشورا 11 نمبر آیت اندر مالک کائنات نے فرمایا لیس کمثلہ شیء لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر. اللہ پاک نے فرمایا اللہ دے واسطے دنیا دیاں مثالاں اللہ دے شیان شان نہیں, اللہ دی شان دے لائق نہیں. جان لو, عقیدہ مضبوط کر لو, ذہن بنا لو, ایمان یقین بنا لو. اس دن میں کی گل سمجھائی سی کہ اللہ دیکھ رہا ہے, آج یہ کہ اللہ سن رہا ہے. اللہ سن رہا ہے, دیکھنا بھی اللہ پاک دی صفت ہے. او کیویں دیکھدا جویں او دی شان دے جلال دے لائق ہے, اللہ کیویں سندا جویں اللہ پاک دی شان نو پبدا ہے. ہن بندہ سوال کرن لگ جائے جی اللہ کیویں سندا ہے, کی نظام ہے؟ نعوذ باللہ اللہ دے کان کنجدے نے, اللہ دا سننا کس انداز دا؟ نہیں نہیں, اے سوال مومن مسلمان نہیں کر سکدا,
इत गुमराह लोगां दा काम है, मुलहिद लोगां दा काम है, तावील पैदा करना उन्हां आयात दी तशरीह ते माने नूं बिगाड़न वास्ते, शको शुबे दे अंदर लोगां नूं पाउण वास्ते इंज दीआं मिसालां पै लोक कई बयान करदे। इस वास्ते अकीदा बना लो, लईसा कमिसले ही शईउन वहुवस्समीउल बसीर। अल्लाह पाक सुनदा भी है, अल्लाह देखदा भी है ना। इस वास्ते ईमान वालो अज दे रमजानुल मुबारक दे जनाब दरस दा पैगाम नोट करके लिया जाओ, अल्लाह ही दुआवां सुनदा है, अल्लाह ही दुआवां कबूल करदा है। मालिक कायनात ने दूसरे पारे दे अंदर सूरतुल बकरा 186 नंबर आयत दे अंदर भी यही मसला बयान फरमाया ना। मालिक कायनात ने फरमाया वा इज़ा سألك عبادي عني فإني قريب। ऐ मेरे महबूब जी, जदों मेरे बंदे मेरे मुतलक तुहाडे कोलों सवाल करन ना कि अल्लाह किवें दुआवां सुणदा, अल्लाह नूं किवें पुकारना चाहीदा है, मेरे महबूब इन्हां नूं मसला समझा दिओ ना। हर वेले अल्लाह नूं पुकारो, अल्लाह सारिया दियां सुनदा, हर वेले सुनदा है ना। मालिक दा ऐलान जो होया, मालिक दा ऐलान जो होया, आजा मंग लै जो कुछ चाहना है, आजा मंग लै जो कुछ चाहना है, तेरा रब हां क्यों शर्माना है, तेरा रब हां क्यों शर्माना है, क्यों बुए गैरा दे जाना है, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह ऐलान की कर रहा है, बंदे आ मैं तेरिया दुआवां सुनना, मैं तेरिया इल्तजावां सुनना। जदों नमाज पढ़ने आ, चाहे नफली होवे चाहे फर्जी होवे, चाहे जमात होए चाहे कल्ला बंदा पढ़े, जदों बंदा मोमिन मुसलमान रुकू तो सर उठांदा, पढ़दा की है, समी अल्लाह हुलीमन हमीदा। एदा माना एवे जिन्ने जिन्ने भी अल्लाह दी तारीफ बयान कीती है, अल्लाह ने ओदी पुकार नु सुन लिया है। समय अल्लाह हुलीमन हमीदा दा माना की है कि जिन्ने जिन्ने भी अल्लाह दी तारीफो सताए शम्दो सना बयान कीती है, अल्लाह पाक ने ओदियां दुआवां नु सुन लिया, अल्लाह पाक ने ओदे अल्फाज नु सुन लिया है ना। इस वास्ते अकीदा बना लो, दुआवां कौन सुनदा है, दुआवां अल्लाह पाक सुनदा है ना। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ईमान वालियो जरा गल ते गौर करियो, मैं छोटियां छोटियां एक दो मिसालां बयान कर लगा ताकि अकीदा रासिख ते मजबूत हो जाए। दुआवां कौन सुनदा, दुआवां कौन सुनदा है। एक दिन इमाम उल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालि वसल्लम मस्जिद नबी पाक दे अंदर तशरीफ फरमाने एक बंदा आया है, इन्हें नमाज अदा कीती है। नमाज पढ़न तो बाद जिदो नमाज मुकम्मल हो गई, सुनने निसाई अंदर 1302 नंबर हदीस मुबारका मौजूद है ना। ए बैठा इस तरह जिवे बंदा अत्तहियात तशहुद दे अंदर बैठदा है, एवें बैठिया ही बैठिया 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 इन्हें नमाज मुकम्मल करन तो बाद अल्लाह पाक दी हमदो सना बयान करनी शुरू कर दीती है। अल्लाह पाक को दुआ की करदा, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका या अल्लाह भी अन्नकल वाहिदुल अहदुस समदुल लदी लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद अंतगफिर ली ذنوبي انك انت الغفور الرحيم। इन्हें ना अल्लाह दी सिफतां दा वास्ता दे के अल्लाह दी शान दा जिक्र करके मालिक कोलो दुआवां कीतियां ने, अल्लाह पाक ने एदियां दुआवां नूं सुन लिया है। इमाम कायनात जनाब मुहम्मद
सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम जिहड़े अल्लाह पाक दी मर्जी ते अल्लाह दी वही तो बगैर लब खोलदे नहीं जुबान खोलदे नहीं। साडे नबी दी जुबान साडे वास्ते कुरान, साडे नबी दी जुबान साडे वास्ते कुरान। किसे होर दा बयान चंगा लगदा ही नहीं, किसे होर दा बयान चंगा लगदा ही नहीं। सोना एहो जिहा जग विच लभदा ही नहीं, दिल नबी दे प्यार कोलो रजदा ही नहीं। कहे आप अल्लाह जिबरील तू जा, कहे आप अल्लाह जिबरील तू जा, जाके सोने नू लिया फलक भबदा ही नहीं, जाके सोने नू ले आ फलक भबदा ही नहीं। इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इस बंदे दी दुआ दा अंदाज वेख्या ते सुनिया है ना, आपने फरमाया ईमान वालेओ अल्लाह पाक नू ऐस बंदे दा मंगना इन्ना चंगा लगा है, अल्लाह पाक ने एदी दुआ नू सुन भी लिया है ते कबूल भी कर लिया है, सुन भी लिया है ते कबूल भी कर लिया है ना। वकाल रब्बुकुम उदउनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीन यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलूना जहन्नम नमा दाखिरीन। इस वास्ते दुआ दे अंदर कसरत करो, दुआ बड़ा अमल जे, दुआ रमजानुल मुबारक दे अंदर अल्लाह नेड़े हो के सुनदा है, अल्लाह दा ऐलान ते आम दिना वास्ते भी है। इन्नी करीब मैं करीब हाँ, उजीब उदाई इजादान जो भी कोई दुआ करने वाला पुकारन वाला मैनू बुलांदा मैनू सदा मारदा है, मैं ओदी आवाज नू ओदी आवाज ते दुआ नू सुनना भी या कबूल भी करना। सुभान अल्लाह ईमान वालियो अल्लाह किवें सुनदा है, अल्लाह किवें सुनदा है। इमामे कायनात जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़िया मिसालां बयान फरमाइया। आपने फरमाया रात दा स्याह ते काला गटा टोप अंधेरा होवे, एक बात। दूसरा आपने फरमाया इस रात दे अंदर घने जंगलात गहरे दरख्तां दा जनाब जंगल होवे ना। दो गल्लां हो गईयां आपने फरमाया, एक रात दा अंधेरा, एक जंगलात दे गहरे पन दा अंधेरा। तीसरा आपने फरमाया काली रात होवे काला जंगल होवे, इस जंगल दियां तहवां दे अंदर काले रंग दा पत्थर होवे, इस पत्थर दे उते काले रंग दी अनदेखी छोटी जी मखलूक चिउटी चलदी है। अल्लाह एदे चलण दियां कदमां दियां आवाज़ां नूं भी सुणदा है, अल्लाह इस कदर समी है, अल्लाह सुनने वाला है, अल्लाह सुनने वाला है। वाहु वस्मी उल बसीर। लो दो मिसालां ते बस बात खत्म। आइए जरा गौर करना, बड़िया ए दिलचस्प बातां ने दोनों ईमान नु जला बख्शन वालियां ने। एक दिन ना सैयदा पाक सैयदा आयशा रदी अल्लाह ताला ना बयान कर दिया ने, मैं बैठी हाँ ते दरवाजा खटकिया, दरवाजा खोलिया, एक खतून ने अधेड़ उम्र बड़ापे की उम्र पहुंची, सिसकियां लै लै के रो रही है, परेशान है। आई नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम दे करीब होके बैठ जाती है। एदा नाम खौला या खवैला है, खौला या खवैला दोनों नाम उलमा मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन ने जिक्र फरमाए ने, या खौला है या खवैला है। ए नबी पाक दे करीबों के बैठ जांदी है, छोटियां छोटियां गल्लां कर रही है, छोटियां छोटियां गल्लां कर रही है ना। मेरे महबूब ने जदों इहदी गल नूं सुन लिया आपने खामोशी दा इजहार फरमाया है, क्योंकि जेड़ा मसला है पुछण आई है उहदा हुक्म अजे आसमान तो आया ही कोई नहीं। जेड़ा मसला पूछण आई है किन्ना को पूछण आई है नबी पाक दे कोलों, ऐ बड़ी मोहतात गल है। इत्थे बड़ा वड्डा नुक्ता, एक हर बंदे नू हर गल च बोलना नहीं चाहिदा। असां ते मनज बना लिया ना,
असी जब तक बोलिए ना साडा जनाब गुजारा नहीं चलता। वेखो नबी पाक दी सीरत पैगाम की दे रही है, बगैर रिसर्च तो हर मसले च बंदे नूं बोलना चाहिदा नहीं। इत्थे ते कई लोग इलम हुंदिया सुंदिया खामोश ने, ते साडे ते पल्ले भी कुछ नहीं, अपना हिस्सा नहीं पाना चाहिदा। हजरत आयशा बयान कर दिया ने इस बीबी ने की गल्ला कीतिया, मैं कोल होण दे बावजूद भी सुन नहीं सकी। सुनन इब्ने माजा हदीस नंबर 188, आप फरमादिया ने मैं कोल ही सा, इन्हें जिन्हिया भी गल्ला बातां कीतिया मैं सुन सकी। हाँ मैनु उदो पता चलिया है कि जो अल्लाह पाक ने सूरतुल मुजादला 28 पारा पहली आयत करीमा नाजल फरमा दीती, कद समी अल्लाह कौल लती तुजादिलुका फी ज़ौजिहा व तश्तकी इलल्लाह वल्लाहु यस्मउ तहावुरकुमा इन्नल्लाह समीउम बसीर। अल्लाह ने नबी पाक दी इस औरत दी गुफ्तगू नूं सुन लिया, इस मसले दा हल बयान फरमा दिता है। महबूब जी मेरे खामद ने मैनूं इंज इंज कह दिता है, जा तू मेरे वर्गे मेरे वास्ते मेरी मां जैसी है, आप दे कोलों मसला पूछण आई है। हजरत आयशा ने जिहड़ी अकीदे दी बात समझाई है, मैं कोल होण दे बावजूद नहीं सुन सकी। रब ने इहदी दुआ नूं इहदी गल नूं सुन भी लिया है, कबूल भी कर लिया ते मसले दा हल भी नाजल फरमा दिता है। दुआवां कौन सुनदा है, इन्नल्लाह समीउम बसीर। लो ऐ हुण जिहड़ी गल आउण लगी है ना, इहदे जरा गौर करो, जाग जाओ, बिदार हो जाओ, अखियां मेरे वल ला लो। बुखारी दे अंदर ना किताबुल वुजू दे अंदर 439 नंबर रवायत मौजूद है, एक काले जे रंग दी खातून मदीने अंदर रहा कर दी सी, ते मदीने दे किसे आम कर अंदर नहीं बल्कि मस्जिद नबी दे अंदर नबी पाक ने खुद इस बीबी दा खैमा लगवाया है। ये कदी कदी ना ये खातून दिल लाण वास्ते वक्त नूं अच्छा गुजारन वास्ते हुंदा ना, बंदे दा ज़हन हुंदा है कि यार मेरा टाइम नहीं गुजरदा, मैं किसे चंगे बंदे कोल बवां, कोई चंगी मत मिल जाएगी, कोई अच्छी गल मैनूं रहनुमाई मिल जाएगी। इस वास्ते ये सोच भी बड़ी अच्छी है, फारग टाइम नूं नेक लोकां दे कोल गुजारना। इन्हें फारग टाइम च कदे कदे असर तो बाद कदे कदे पिछले टाइमां च सैयदा आयशा दे कोल आ जाना, जिन्नियां भी गल्लां बातां आउणियां ते जान लगी ठंडा जा होका पर के एक जुमला बोलिया कर दी, क्या की कर दी सी ना, क्या कर दी सी ना, वयौमल वशाही मिन आजीब रब्बिना अला इन्नहु मिन बलदतिल कुफ्र अंजानी। ओ सुरख मोतियां दे हार वाला दिन, ओ मेरी जिंदगी दा बड़ा अजीबो गरीब दिन सी, जिदन अल्लाह पाक ने मैनू कुफर चो निजात करके दे के ईमान ते इस्लाम दी दौलत नाल माला माल कर दिता। इन्हें ना जान लगी ए गल कह जानी, कई इस बार असं भी कहने ना अच्छा फिर भाई अल्लाह चंगिया ही करेगा, अज गल मुका जाने ना, इवें इस बीबी ने भी ये जुमला पढ़ना, अरबी का शेर पढ़ जाना, जांदिया जांदिया ओ सुरख मोतियां दे हार वाला दिन, जिदन अल्लाह पाक ने मैनू कुफर चो निजात अता करके इस्लाम ते ईमान की दौलत नाल मालामाल कर दिता। एक दिन जान लगी ना गल करके, हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला ने बांह तो फड़ के कोल बिठा ली, फरमाया बीबी बह जा, बह गई। मैं तू की रोज गल करनी है, एक ही गल करनी है, जान लगी कि ओ सुरख मोतियां दे हार वाला दिन, जिदन अल्लाह पाक ने मैनू कुफर चो निजात दी, इस्लाम अता कर दिता, ईमान दी दौलत मिल गई, ये राज की है, ये राज की है। हां जी, अच्छा ये गल पूछना चाहते हो, सुनो फिर। मैं अरब दे एक इलाके दे अंदर एक घर दी मुलाजमा सा, नौकरी सा, नौकरानी सा, लौंडी सा।
इन्हां दीआं लड़कियां दे नाल बाहर अंदर जाण दी मेरी जिम्मेदारी, इन्हां दे घर दा काम काज करना मेरी जिम्मेदारी सी। एक लड़की दी नौजवान बेटी दी उन्हां घर वालिआं शादी कर दित्ती, उहदे ससुराल वालिआं ने उहदे मेके वालिआं ने उस बेटी नूं तोहफे दे अंदर सुरख मोतियां दा हार बनवा के दित्ता है। मैं एक दिन उस नौजवान लड़की दे नाल जनाब किनारे जनाब चश्मे दे किनारे जनाब कुएं दे किनारे चली गई। उस लड़की नूं गुसल दी जरूरत सी, उन्हें कपड़े उतार दिते, उन्हें सुरख मोतियां दा हार उतार के एक पत्थर ते रख दिता, खुद अपने मामलात दे अंदर मसरूफ हो गई। मैं कोल बैठियां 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 अचानक समान तो एक चील आई है, इल आई है, उन्हें गोश दा टुकड़ा समझ के उस सुरख मोतियां दा हार अपने पंजियां दे अंदर दपोच लिया ते लैके आसमान दीयां फजावां दे अंदर उड़ गई। मैं हैरान रह गई, मैं परेशान रह गई। अल्लाह एक ही मामला बन गया, एक ही माजरा बन गया ना, ये नौजवान लड़की दी मालकन वापस आई है ना, इन्हें कपड़े वेखे सुरख मोतियां दा हार गुमे, इन्हें कपड़े पहन ले घर आ गई, आके सारे खानदान नूं कठिया कर कहन लगी इस बीबी ने ना मेरा हार चोरी कर लिया, बड़ा कीमती हार सी, बेईमान हो गई है, इहदा दिल बेईमान हो गया। खैर घर वाले कहिंदे चलो कर लैने आ फैसला। शामां पईआं वडेरे जी बैठे, उन्हें आखिया बीबी ने हार चोरी कर लिया है तो वैसे ईमानदार है, पुरानी साड़ी मुलाजम है, हो नहीं सकता। खैर काफी देर बहसो मुबासे तो बाद यह तय पाया कि चलो कोई अर्ज नहीं, बीबी की तलाशी लै लें, इस बीबी की तलाशी लैन च की अर्ज है, तलाशी हूँ बेचारे गरीबा की किसी की लैना है, एक सूट ते नाल कोई एक अद्धा बर्तन होएगा, ऐ गरीबा का माल ते समान हुंदा है, होर गरीब कोल की हुंदा है। आइए जरा गौर फरमाइए, तवज्जो फरमाओ ना, इहदी तलाशी लैनी शुरू कर दी, तन दे कपड़े उतरवा ले, जिसम का अंग अंग फोल छड़े, इहदे बालों नूं फोल छड़े, लेकिन सुरख मोतियां दा हार लभिया। ए बीबी कहिंदी है हालांकि मैनू उन्हां दिनां च अल्लाह रसूल दी कोई पहचान नहीं सी, मैनू पता ही कोई नहीं सी कि रब है वे या कायनात नूं चलाण वाला बनाण वाला कोई निजाम है वे, उह ते साडे पिंड दे राह तों ना। कदे कदे चंद नौजवान दाड़ियां वाले पगड़ियां वाले खूबसूरत चेहरियां वाले घोड़ियां दियां सवारियां ते गुजरिया करदे सन, उन्हां कदे नीचे जाना है कदी जमीन ते मत्था रख देना है, वो अल्लाह अल्लाह दियां सदावां लाया करदे सन। मैं भी उन्हां दियां गल्लां तो समझ गई, लगदा है जिदे सामने वो झुकदे ने मैनू भी उन्हूं पुकारना चाहीदा, उहदे सामने दुआवां करनियां चाहीदियां ने। ए खातून कहिंदी है अल्लाह सोहणिया मैनू पता ते कोई नहीं, मैं तेनू जान दी ते कोई नहीं, मैनू पता तेरा कोई नहीं, तारफ कोई नहीं, पहचान कोई नहीं, मैं तेनू जान दी कोई नहीं, लेकिन मैं सुनिया रब है वे जड़ा सारियां दियां सुनदा है, मैं सुनिया किसे को रब है वे जड़ा सारियां दियां सुनदा है। इस बीबी ने अल्लाह पाक कोलो दुआवां कीतियां, अल्लाह पाक कोलो इल्तजावां कीतियां ना। ईमान वालो बड़ी गल गौर वाली है, ये दुआ कर रही है अल्लाह पाक दियां करनियां ऐसियां होईयां, उधरों दुआ मुक गई, उधरों ओही चील सुरख मोतियां दा हार उड़दी उड़दी लिया के इस घर दे सेन अंदर सुट के ते वापस फजावां दे अंदर उड़ जांदी है। हार वापस आ गया, घर वाले हैरान हक्के बक्के, एक ही मामला है। बीबी को मादर शाद कीती, कहन लगे माड़ी बीबी सैं ते साडे कोलों तेरे नाल ज्यादती वाकई हो गई है, ते इंज कर हुण हरजाना की देना ही। कहिंदी है हरजाना कोई नहीं लैणा, मैनू आजाद कर दिओ, मैनू की करो आजाद कर दियो, आजाद कर दियो। बीबी किथे रवेगी, पराया देश, कली बीबी तू किधर जाएगी। कहन लगी मेरा रब जाने जिन्हों मैं पुकार रहा है। एक दिन जनाब पिंड दे राह ते जनाब स्टाप ते जाके खड़ी हो जाती है, इतफाक दी बात है, मेरे पाक नबी दे जान सारान वफादारान सहाबा कराम दा लश्कर पिया गुजरदा है, इन्ना अजाना दितियां, इन्ना अल्लाह पाक दा कुरान पढ़िया, इन्ना कोई नमाज पढ़ रहा, कोई कुरान पढ़ रहा, कोई सजदे कर रहा, कोई तिलावत कर रहा, कोई जिक्र अज़कार पिया करदा है ना। इसे आलम दे अंदर अमीरे लश्कर दे नाल इस खातून नूं मिला दिता जांदा है। ए मदीने दा काफला है, कितों दा काफला है,
मदीने दा काफला इना बीबी नू नाल ले लिया है, लिया करके नबी पाक दी सुपुरदारी दे अंदर दे दिता है। आपने इस बीबी दा खेमा मस्जिद नबी दे अंदर लगवा दिता। पराए देश तो आई लावारस खतून दियां जिम्मेदारियां इमाम कायनात अली इस्लाम ने उठाइया, क्यों ना उठा दे। अरसलनाका इल्ला रहमतल आलमीन। आपने इस बीबी का खैमा मस्जिद नबी चलवा दिता, रोटी नबी पाक दे करो आ जानी। सदके जाइए इस पीर दी पीरी तो, एस मुर्शद दी मुर्शदी तो सदके जाइए। खैमा मस्जिद नबी दे अंदर कदे कदे उस बीबी ने मस्जिद नबी दी सफाई कर दिया करनी। और ऐयो बीबी जे जिदा वाकया तुसी असी उलमा कोल सुनने आ ना कि काले रंग दी बीबी रातों रात फौत हो गई, सहाबा इकराम ने नबी पाक नू इतला दित्ते बगैर दफन कर दी। ऐयो बीबी असल दे अंदर कि जिदा एडा वड्डा एजाज मिलिया है, नबी पाक ने फरमाया फौत हो गई तुसा मैनू दसिया कोई नहीं। दुल्लूनी इलंगा कब्र हंग, मैनू दी कब्र दा अता पता नामो निशान दसो। आपने इस बीबी दी कब्र ते जाके एदा जनाजा पढ़िया है, एदा जनाजा पढ़िया है। नबी पाक ने अमल की साबत कीता, गरीबां तो भी हाथ चुकना चाहिदा क्योंकि गरीबां दियां भी रब सुनदा ते अमीरां दियां भी, तगड़िया दियां भी रब सुनदा ते माड़िया दियां भी रब सुनदा है। वाइदा सालक इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावत दाई इदादान फल्यस्तजीबूली वल्युमिनू बी लाल्लहुम यर्शुदून। लो रमजान जा रहे हैं ना, मैं तुहानू एक सबक देन लगा, इनू याद कर लियो जे। इंज दियां दुआवां करिया करो जिहड़ी मैं करन लगा। लो दुआ बड़ी प्यारी है, तुहाडा इंशाल्लाह ईमान ताजा हो जाएगा। एक अल्लाह वाला बड़ी प्यारी दुआ करदा, बड़ी नेखाज दा अल्लाह पाक दे सामने इजहार पिया करदा है। कहिंदा कि ये इंज दे ख्यालात वेखिया करो, इंज दियां सोचा बनाया करो, इंज दे अंदाज अंदर रब कोलों आके मंगिया करो ना। कहिंदा कि ये कोई शब ला जवाब होवे, शब कहिंदे ने फारसी च रात नूं, कोई शब ला जवाब होवे अखियां च ख्वाब होवे, ख्वाब च मेरा आका मदनी जनाब होवे, कोई शब ला जवाब होवे अखियां च ख्वाब होवे, ख्वाबे च मेरा आका मदनी जनाब होवे, ख्वाबे च मेरा आका सोना जनाब होवे। राज राज मुख तका, राज राज मुख तका कदे भी न खुला अखा, मुक जान सावा पर मुकया न ख्वाब होवे। इंज दियां दुआवां, इंज दियां इल्तजावां रमजान दे अंदर इंज दियां ख्वाहिशात बना लो। कोई शब ला जवाब होवे अखियां च ख्वाब होवे, ख्वाबे च मेरा आका मदनी जनाब होवे, कौसर दा जाम होवे तिशना गुलाम होवे। तिशना कहिंदे ने प्यासे नू, कौसर दा जाम होवे तिशना गुलाम होवे, सा की कौसर सोना जग दा इमाम होवे, ते सा की कौसर सोना जग दा इमाम होवे। गोरे गोरे हाथ होवन इना सारिया दे लब होवन,
अल्फाज जुमले एने कले बंदे आस्ते दुआ ने, लेकिन मैं तो सारे लिए करन लगा। गोरे गोरे हाथ होवन इना सारे दे लब होवन, बुक उते लब रखा खुशी बेहिसाब होवे, कोई शब लाजवाब होवे, अखियां च ख्वाब होवे, ख्वाब च मेरा आका मदनी जनाब होवे, रब दा फजल होवे, जन्नती महल होवे, रब दा फजल होवे, जन्नती महल होवे, शीशे दिया बोतला च छलक दी शराब होवे, शीशे दिया बोतला च छलक दी शराब होवे। गंदी दुनिया दी पलीर जनाब शराब नहीं बल्कि शराबन तहूरा है, शीशे दिया बोतला च छलक दी शराब होवे, अखियां च ख्वाब होवे, कोई शब ला जवाब होवे, कोई शब ला जवाब होवे, अखियां च ख्वाब होवे, ख्वाब च मेरा सोना मदनी जनाब होवे। अल्लाह को दुआ है जो कुछ बयान होया है अल्लाह मेरे समेत सानू सारयां नू सही मानिया दे अंदर उसके अमल की तौफीक अता फरमाए। अज दा मजमून इस वास्ते दुआवां कौन सुनदा है, रमजान दे अंदर अल्लाह दी रहमतां दे परनाले पै बरसदे ने, इस वास्ते कोई घड़ी कोई लम्हा गवाओ ना, जाया ना करो, इनू कीमती बना के बसर करो। इंशाल्लाह अल्लाह इन्हां अय्याम दी बरकत नाल साडे दीन और दुनिया दोनों मामलात नूं अल्लाह अपनी रहमत नाल संवार देगा, सुधार देगा। वा आखिरु दावाया अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।